तो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज की वीडियो में हम जानकारी देंगे लीबोलिन सिरप के बारे में, किसका प्रयोग क्या है, इससे बेनिफिट्स क्या मिलते हैं। जैसे कि दोस्तों, ये सिप्ला कंपनी का है दोस्तों। इसकी जो क्वांटिटी है वो 100 ml और ये ऑरेंज फ्लेवर में आता है दोस्तों। और इसकी जो MRP है दोस्तों है 29 रुपये और .30 पैसे, जो हमें मेडिकल स्टोर पे बड़े आराम से मिल जाता है दोस्तों। इसमें होता है दोस्तों लीवोसल्बुटामोल, जिसका प्रयोग दोस्तों छोटे बच्चों के लिए किया जाता है। जो खांसी या घरघराहट और छाती में जकड़न या सांस लेने में तकलीफ जैसे लक्षणों में इसका प्रयोग किया जाता है दोस्तों। और ये दोस्तों बच्चों के एज पर निर्भर है और वेट पर निर्भर है कि कितना ml हमें देना है दोस्तों। और हम दिन में 1 से 2 बार दे सकते हैं दोस्तों। नमस्कार।